बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज मैं बना रही हूँ मज़ेदार शामी कबाब, चिकन शामी कबाब। और इसे बनाने के लिए जो चीज़ें ली हैं नोट कर लें। चिकन ली है मैंने तकरीबन 1.25 किलो। मैंने 1.25 किलो की चिकन साबित ली और उसके 8 टुकड़े करवा लिए और उसको धोकर मैंने छल्ली में रख दिया ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। दाल ली है मैंने चने की आधा किलो, इसको 1 घंटे के लिए भिगो दिया। प्याज ली है मीडियम साइज़ की 2 अदद, इसको छीलकर मैंने 4 टुकड़े कर लिए। और लहसुन लिया है मैंने 12 से 15 जवे। अदरक लिया था मैंने 1 इंच का टुकड़ा और इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया। दालचीनी ली है मैंने 1 इंच का टुकड़ा। बड़ी इलायची ली है मैंने 2 अदद। गोल लाल मिर्चें लिए मैंने 10 से 12 अदद। लौंग लिए हैं मैंने 5 से 6 अदद। काली मिर्चें साबित ली हैं 10 से 12 अदद। हल्दी लिया मैंने 1 चम्मच। नमक लिया है मैंने 1 चम्मच। कुटा हुआ धनिया लिया है मैंने 1.5 चम्मच। एक कुकिंग पॉट में मैंने चिकन डाल ली और इसमें मैंने दाल शामिल कर ली। सारे मसाले डाल दिए। उसके बाद 1.5 गिलास पानी डालकर मीडियम हीट पर मैंने इसको पकाने के लिए रख दिया। जब उसमें उबाल आया तो उसके ऊपर आने वाली झाग को मैंने हटा दिया और उसके बाद मैंने इसको ढककर लो मीडियम हीट पर आधे घंटे के लिए पकाया। आधे घंटे बाद इसको खोलकर देखा, अभी पानी खुश्क नहीं हुआ। चिकन और दाल दोनों गल चुकी हैं। अब इसे खोलकर पानी खुश्क होने तक मैं मीडियम हीट पर पकाऊंगी। जब पानी मुकम्मल खुश्क हो जाएगा तो इसको चूल्हे से उतार कर मैंने ठंडा कर लेना है। पानी खुश्क होने के बाद मैंने इसको चूल्हे से उतार दिया और इसको ठंडा होने के लिए रख दिया। और जब ये मिक्सर ठंडा हो गया तो मैंने इसमें से बोन्स निकाल दी और जो साबित गरम मसाला था वो भी निकाल दिया। अब दूसरी तरफ मैंने 5 से 6 अदद हरी मिर्चें ली हैं और इसकी डंडियाँ निकाल के रख दी। पुदीना लिया मैंने आधी गट्ठी। धनिया लिया है मैंने आधी गट्ठी। इन सारी चीज़ों को धोकर मैंने एक तरफ रख दिया। चॉपर पे मैंने पहले हरा मसाला डाल दिया और उसको मैंने अच्छे से चॉप कर लिया और उसके बाद मैंने इसमें चिकन और दाल का मिक्सचर डाल दिया। मिक्सचर को मैंने एक साथ नहीं डाला बल्कि आधा आधा करके शामिल किया है और इसी तरह मैंने 2 या 3 हिस्सों में इसको चॉप कर लिया। इसको चॉप करने के बाद मैंने एक मिक्सिंग बाउल में निकाल दिया और फिर इसमें मैंने आधा चम्मच होममेड पिसा हुआ गरम मसाला शामिल कर दिया और इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया। जब ये मिक्सचर अच्छे से मिक्स हो गया तो मैंने एक ट्रे ले ली और उस पर मैंने क्लिंग रैप लगा दिया और इसके कबाब बनाकर मैंने इस पर रख दिए। जब इसकी एक लेयर पूरी हो गई तो मैंने इस पर क्लिंग रैप की दूसरी तह चढ़ा दी और इस पर मैंने दूसरे कबाब बना के रख दिए। इसी तरह मुझे जितने कबाब बनाने थे मैंने इसी तरह बना के फ्रीज़ कर लिए और थोड़े से कबाब निकाल के रख दिए। एक फ्राइंग पैन में मैंने तकरीबन आधा कप तेल गरम कर लिया और एक अंडा फेंट लिया। अंडे में मैंने थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा पिसा हुआ गरम मसाला शामिल कर दिया। अब एक एक कबाब को मैंने अंडे में डिप करके मैंने इसको फ्राइंग पैन में डाल दिया। और जब ये एक तरफ से ब्राउन हो गया तकरीबन 2 से 3 मिनट बाद तो मैंने एक फ्लैट स्पून और एक बटर नाइफ की मदद से इसको पलट दिया और दोनों तरफ से मैंने इसको गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लिया और उसके बाद मैंने इसको सर्व कर लिया। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।